हाँ जी, क्या हाल चाल? बढ़िया सब भाई। दिवाली का टाइम और पटाखे तो चलने ही चलने हैं। अब ये स्काई शॉट है, दिवाली पे इतने सारे स्काई शॉट चलाते हो, पर ये स्काई शॉट अलग कैसे है? फ्लोरल्स 100, यहाँ तक सब नॉर्मल है, पर जैसे ही मैंने डब्बा पलटा और यहाँ देखो क्या लिखा, फ्लोरल्स 100 नो साउंड। मतलब स्काई शॉट है और आवाज़ नहीं है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि इसमें आवाज़ है या नहीं, या कितनी आती है इसको चलाने के बाद? तो चला दो इसे। अभी थोड़ी ना, रात का इंतजार करेंगे तब जलाएंगे, रात को तो मज़ा आएगा, तो करते वेट। तो भाई रात हो गई है, अब टाइम आता है इस फ्लोरल 100 नो साउंड को चेक करने का कि हकीकत में इसमें आवाज़ आती है या नहीं आती। जो ये बोल रहे नो साउंड, ऐसा है या नहीं, करते ट्राई। ये रखी पेटी, इस पन्ने का कोई मतलब नहीं बनता वैसे, इसे हटाई दे, कोई दिक्कत नहीं। I fell where my demons dwell. My own little nightmare, I call it hell. Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my styling. तो भाई कैसी लगी वीडियो? मतलब जो सोचा था ना, इन्होंने बोल दिया नो साउंड, और निकलने की आवाज़ तो आ रही है, पर हाँ जैसे नॉर्मली स्काई शॉट में आती है भड़ भड़, बहुत तेज़ आवाज़ आती है, उतनी नहीं है, कम साउंड है, और मज़ा भी थोड़ा कम सही है। जा रही है, चिरचिर चिरचिर कर रहे हैं, निकलते बहुत देर है। उसमें 100 लिखा तो मतलब जा रहे हैं भाई, हकीकत में 100 निकल रहे, बहुत सारे निकलते हैं, अच्छा लगता है, पर हाइट ज़्यादा नहीं पकड़ रहे। अब आपको वीडियो देख के आइडिया लगा होगा कि आपको दिवाली पे लाने चाहिए या नहीं। अब आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, आगे भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस चाहते हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब। और अब मिलते हैं नई वीडियो में नए आइडिया के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।